page number. Page number 141. Page number 141. Okay. तो हम start कर रहे हैं exercise chapter number 13. Okay. Chapter number 13. Exercise MCQ number 1. A moving charge is surrounded by. अच्छा बेटा इस तरह है कि आपके पास अगर books हो तो आपको फिर ज़्यादा समझ आएगी. तो आपके पास books होनी चाहिए. अच्छा तो first question है a moving charge is surrounded by. Okay. A moving charge is surrounded by. So look it here. If we have charge, अगर हमारे पास एक charge है, तो इसमें इस charge का कुछ mass भी होगा, और अगर इसका कुछ mass होगा, तो इसका होगा gravitational field. इसका कौन सा field होगा? Gravitational field इसका होगा. क्योंकि इसका कुछ mass है, mass की वजह से कौन सा field होता है? Gravitational field होता है. और इस पर charge है, अगर इस पर charge है, तो इसका कुछ electric field भी होगा. तो अगर इसका कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड भी होगा, so that is another field, electric field, okay. और उसने कहा कि moving charge, तो moving charge का मतलब है कि इस चार्ज ने motion किया. अगर इस चार्ज ने motion किया, तो ये अपने around produce करेगा magnetic field. तो इसका ये मतलब हुआ कि इस चार्ज का gravitation field भी है mass की वजह से, इसका electric field भी है charge की वजह से, और इसका magnetic field भी है motion of charge की वजह से. तो there are three fields. इसमें जाएगा option number B. There are three fields. Okay. So it means that moving charge surrounded by three fields. Okay. इसमें जाएगा option B. Three fields. Okay. Question number two. Question number two क्या है? कि a photon while passing through a magnetic field are deflected towards. Okay. Remember, photon जो है photon. इसने photon बना दिया. तो photon पर charge नहीं होता. Photon is the energy packet. It is the energy packet which is neutral. So if photon is zero, then according to magnetic force, F is equal to qvv sin theta. So look, what is the charge on photon? The charge on photon is zero. So if the charge is zero, put it in zero. So if charge is zero, put it in zero. So zero multiply anything is zero. So there will be no magnetic force. So there will be no bending. There will be no deflection. If there is no magnetic force, there will be no bending, no deflection. This means that none of these, option D. Option D, none of these. Okay. Question number 3. Question number 3. Question number 3 says that magnetism is related to. So remember, magnetism is related to moving charge only. Moving charge. क्योंकि आपको पता है कि F is equal to qvb sin theta. तो देखिए मैग्नेटिक फोर्स में मोशन होना चाहिए. मैग्नेटिक फोर्स में क्या होना चाहिए? मोशन होना चाहिए. अगर मैग्नेटिक फोर्स में मोशन है तो फिर उसमें मैग्नेटिज्म होगा. तो इसका मतलब है उसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मूविंग चार्ज. ओके. क्वेश्चन नंबर 4. क्वेश्चन नंबर 4. व्हेन अ चार्ज पार्टिकल एंटर्स परपेंडिकुलर टू द मैग्नेटिक फील्ड द पाथ विल बी सर्कुलर. ओके. सो रिमेंबर we know that if magnetic force, if velocity and magnetic field are perpendicular, means 90 angle, so it means that the path will be circular path. Okay. So if velocity and magnetic field are parallel, then the path will be straight line. And if velocity and magnetic field are anti-parallel, then the path will also be straight line. Okay. So if velocity enters perpendicular to magnetic field, the path will be circular path. Option number, option B is the correct answer. Circular path. Okay. Question number 5. The torque in the coil can be increased by increasing. Okay, look at question number 5. Look at the torque. Torque is equal to nayab cos theta. Okay, this is the formula for the torque. Torque is equal to nayab cos theta. So ऑप्शन ए नंबर ऑफ टर्न्स, यस नंबर ऑफ टर्न्स पे डिपेंड करता है. करंट, यस करंट. मैग्नेटिक फील्ड, यस एरिया, यस. सो ऑल ऑफ दीज आर ऑल ऑफ दीज आर करेक्ट. ऑप्शन नंबर डी इज द करेक्ट आंसर.
So if we increase the number of terms, current, area, magnetic field, so torque will increase. So it means that all of the above is the correct answer. Okay. Question number 6. The magnetic flux will be maximum for an angle of, look at here, question number 6. Magnetic flux is equal to VA cos theta. Okay. So if we put cos theta as 0, so if you put cos 0, theta is 0, so cos 0 will be maximum flux. So it means that for maximum flux, the angle should be 0. Option A. Option A is the correct answer. Question number 7. The Weber is the unit of, remember, Weber is the unit of magnetic flux. Question number 7, look at question number 7. Magnetic flux is equal to V dot A. Magnetic flux is equal to V dot A. So the flux, the unit of magnetic flux is Weber, the unit of magnetic flux is Tesla, and meter square is the unit of area. Okay. So dekhiye, magnetic flux is a unit of Weber. So option number C is the correct answer. Weber, magnetic flux. Okay. Question number 8. Question number 8 says that. थोड़ा सा वेट करें, मैं बोर्ड को देखूँ कि नस आ रहा है कि नहीं. हाँ, गुजारा कर रहा है. मार्कर थोड़ा सा दूसरा चेंज कर लेता हूँ. कोई ना कोई काम कर रहा. अच्छा, तो क्वेश्चन नंबर 8, one Weber is equal to, okay. तो हमें one Weber क्या बता रहा है? हमें तो पता है कि flux is equal to B dot A. So the unit of magnetic flux is Weber, और magnetic field का unit है Tesla, और area का meter square. This label is equation 1. This could be equation 1 पे. तो option में तो Tesla नहीं, तो Tesla फिर उसे remove करेंगे. तो हमें पता है कि force is equal to I L V sin theta. ओके, तो इधर से magnetic field निकालें. magnetic field इधर से किसके बराबर होगा? तो magnetic field इधर से बराबर होगा F divided by I L. ये I L को divide करें ना, तो I L को divide करेंगे तो यहाँ जगह B is equal to F by I L. ओके, तो the unit of magnetic field is Tesla, और force की unit है Newton, current की unit है ampere, और length की unit है meter. तो Tesla बराबर हुआ न्यूटन का एम्पीयर पर मीटर. ओके, टेस्ला को इक्वेशन नंबर 1 में पुट करें. टेस्ला को इधर इक्वेशन 1 में पुटिंग कर दें तो ये आ जाएगा वेरी होता था वेबर इज इक्वल टू टेस्ला की जगह न्यूटन पर एम्पीयर पर मीटर, और ये मीटर स्क्वायर एज इट इज. ओके, मीटर स्क्वायर एज इट इज, तो मीटर मीटर विल बी कैंसिल्ड, सो इट विल बी इक्वल टू न्यूटन मीटर पर एम्पीयर. तो वन वेबर इज इक्वल टू न्यूटन मीटर पर एम्पीयर. ऑप्शन नंबर डी इज द करेक्ट आंसर. ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर. ओके, क्वेश्चन नंबर 9 को देखें. एन इलेक्ट्रॉन मूव्स एट 2 इनटू 10 पावर 2 मीटर पर सेकंड स्पीड. ओके, दिस इज क्वेश्चन नंबर 9. एन इलेक्ट्रॉन मूव विद 2 इनटू 10 पावर 2 मीटर पर सेकंड स्पीड. ओके, परपेंडिकुलर टू मैग्नेटिक फील्ड, थीटा इज 90 डिग्री. Okay, magnetic field of 2 Tesla, magnetic field is 2 Tesla. Okay, what is the magnitude of magnetic force? So we have to find the magnetic force. So we have to find magnetic force. Okay, what is the magnetic force? Magnetic force formula is Q will be sin theta. So charge on electron hai? Yes. Speed of electron hai? Yes. Magnetic field is given? Yes. Theta is given? Yes. So sorry, we will say, but sir, how do we put it? जब आप पुटिंग करेंगे तो आंसर आ जाएगा 6.4 इंटू 10 पावर माइनस 17 न्यूटन. ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर. सर वीडियो इसमें पुटिंग करेंगे तो आंसर आ जाएगा 6.4 इंटू 10 पावर माइनस 17. इंशाल्लाह ये आंसर आ जाएगा. क्वेश्चन नंबर 10 क्या कह रहे हैं? 10 कह रहे हैं द फोर्स ऑफ द चार्ज पार्टिकल मूविंग पैरेलल. तो यहाँ पर क्वेश्चन कहा कि पैरेलल में थीटा क्या होता है? जीरो. पैरेलल में थीटा जीरो होता है. तो देखिए F is equal to QVV sin 0. Theta की जगह मैंने क्या पुट किया? 0 पुट किया. और आपको तो पता है कि sin 0 is 0, और 0 multiply anything is 0, so there will be no magnetic force. Magnetic force नहीं होगा क्योंकि theta 0 होगा. तो theta की जगह 0 पुट कर दो तो sin 0 is 0, तो 0 multiply anything is 0, तो magnetic force is 0.
Option number C is the correct answer. Option C, okay. Question number 11. Ampere's law is applicable to circular path, rectangular path, any closed path. So, this will come any closed path. Matlab, hum isme ampere loop kisi bhi shape ka draw kar sakte hain. To isme aayega to any closed path. Circular path mein bhi use kar sakte hain. Rectangular path mein bhi use kar sakte hain. To isme aayega any closed path. Option number C. Okay. तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर सी. इसको मैं थोड़ा सा मिटा लेता हूँ. अच्छा, आपके पास बुक्स होनी चाहिए. अच्छा, बुक्स नहीं होंगे, क्वेश्चंस नहीं होंगे तो आपको फिर समझ नहीं आएगी. अच्छा, क्योंकि मैं तो एक एक क्वेश्चन तो नहीं लिख सकता ना. तो पहले से आप लोग क्वेश्चन पढ़ लिए करें. पहले से आप क्वेश्चन पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह ज़्यादा समझ आएंगे. अच्छा, तो क्वेश्चन नंबर 11 जो है कि एम्पेयर्स लॉ इज एप्लीकेबल टू, एम्पेयर्स लॉ इज एप्लीकेबल टू, तो इसमें आएगा ऑप्शन सी, टू एनी क्लोज पाथ, टू एनी क्लोज पाथ. ओके, क्वेश्चन नंबर 12 है कि द यूनिट ऑफ परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस इज. अच्छा, यूनिट ऑफ परमिटिविटी क्या है? यूनिट ऑफ परमिटिविटी क्या है? तो एम्पेयर लॉ हमारे पास है बी इक्वल टू नॉट आई डिवाइड बाय 2 पाई आर. दिस इज एम्पेयर. इधर से म्यू नॉट निकाल, इधर से म्यू नॉट किसके बराबर होगा? इधर से म्यू नॉट बराबर होगा 2 पाई आर इंटू बी डिवाइड बाय आई. ओके, व्हाट इज द यूनिट ऑफ बी? बी का यूनिट है टेस्ला, और रेडियस का मीटर, और करंट का एम्पेयर. तो इसकी यूनिट हुआ टेस्ला मीटर पर एम्पेयर. ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर. तो ये हमारे पास हुए एमसीक्यूज, 12 एमसीक्यूज. इसमें से इंशाल्लाह एमसीक्यूज की आपको समझ आ गई होगी. इसमें से इंशाल्लाह कोई मसला नहीं होगा. चलें, न्यूमेरिकल्स के लिए क्या अलग वीडियो बनाऊंगा, बस इसी में वो न्यूमेरिकल स्टार्ट कर लेंगे. न्यूमेरिकल नहीं बने, 10 न्यूमेरिकल्स इंशाल्लाह जल्दी जल्दी हो जाएंगे. न्यूमेरिकल नंबर 1 आप लोग पढ़ें. तो न्यूमेरिकल नंबर 1 को आप लोग देख लें. न्यूमेरिकल नंबर 1, पेज नंबर 144, पेज नंबर 144. ओके, एट व्हाट डिस्टेंस, एट व्हाट डिस्टेंस, अलार्म स्ट्रेट, एट व्हाट डिस्टेंस. न्यूमेरिकल नंबर 1, एडवर्ड डिस्टेंस तो आर मांग रहे हैं हमसे. कैरिंग ए करंट ऑफ 10 एम्पियर, और करंट गिवन है 10 एम्पियर. अच्छा, कह रहे कि मैग्नेटिक फील्ड इज 5 × 10 पावर माइनस 5 टेस्ला इज द मैग्नेटिक फील्ड ऑफ द अर्थ. तो हमने मालूम करना है एडवर्ड डिस्टेंस, दिस मालूम करना है. तो ये तो एम्पियर लॉ हुआ. एम्पियर लॉ हमारे पास बराबर है B is equal to mu naught I divided by 2 pi r. Okay, ये हमारे पास एम्पेयर लॉ है. तो एम्पेयर लॉ हमारे पास है B is equal to mu naught I divided by 2 pi r. अच्छा, B की वैल्यू पता है? Yes. करंट की वैल्यू पता है? Yes. Mu naught की वैल्यू पता है? Yes. ये सारी वैल्यूज पता है. तो इधर से डिस्टेंस मालूम हो जाए. हाँ, mu naught की वैल्यू तो आपको याद होनी चाहिए ना. वो है 4 pi × 10⁻⁷ टेस्ला मीटर पर एम्पेयर. ये भी गिवन नहीं होगी, बस मैं ही आप लोगों को याद होनी चाहिए. तो मैग्नेटिक फील्ड भी गिवन है, म्यू नॉट भी पता है, करंट भी पता है, तो डिस्टेंस आसानी से मालूम हो जाएगा. ये तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, इसमें तो कोई मस नहीं है. क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 2 कह रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 2 कह रहे हैं कि अलार्म सोलेनाइड है 1000 टर्न्स. ओके, सोलेनाइड इसने कहा कि देयर आर 1000 टर्न्स. ओके, 1000 टर्न्स uniformly distributed over a length of 0.5 meter. Iska length hai. The magnetic field is given 2.5 × 10⁻³ minus 3 tesla at the center. Find the current in the solenoid. Find the current.
करंट इन द सर्वर, ये भी तो बहुत आसान क्वेश्चन है। मैग्नेटिक फील्ड बराबर है एन बाई एल म्यू नॉट आई इन द सर्वर, ये हमने एम्पेयर लॉ में वॉल्यूम किया था, एम्पेयर लॉ के इंडिकेशन में ये मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड इज इक्वल टू एन बाई एल म्यू नॉट आई। ये बताओ मैग्नेटिक फील्ड है, यस। नंबर ऑफ टर्न्स है, यस। लेंथ है, यस। म्यू नॉट है, यस। तो करंट आसानी से मालूम हो जाएगा, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बस सिर्फ पेज स्पोर्टिंग कर दें, आंसर इंशाल्लाह खुद ब खुद आ जाएगा डायरेक्ट। अच्छा क्वेश्चन नंबर थ्री, क्वेश्चन नंबर थ्री को देखें। क्वेश्चन नंबर थ्री में कह रहे हैं अ प्रोटॉन मूविंग एट राइट एंगल टू मैग्नेटिक फील्ड ऑफ 0.1 टेस्ला। ओके, प्रोटॉन जा रहा है तो प्रोटॉन का चार्ज आपको याद होना चाहिए। हाँ, जो इलेक्ट्रॉन का चार्ज होगा प्रोटॉन का चार्ज है, मैग्नेटिक फील्ड ऑफ 0.1 टेस्ला, और इसने कहा कि परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर का मतलब है 90 डिग्री। मैग्नेटिक फोर्स इज 2×10^-12 न्यूटन, मैग्नेटिक फोर्स इज 2×10^-12 न्यूटन इज गिवन। कह रहे हैं व्हाट इज द स्पीड ऑफ प्रोटॉन। अब देखिए बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है कि स्पीड ऑफ प्रोटॉन हमने मालूम करना है, तो फार्मूला हमारे पास है f = qvb sin थीटा। कितना आसान सा फार्मूला है, तो देखिए मैग्नेटिक फोर्स है, यस। चार्ज ऑन प्रोटॉन है, वो तो सबको पता है, बच्चों को भी पता है। मैग्नेटिक फील्ड है, यस। थीटा है, यस। तो सब कुछ है, तो स्पीड आसानी से मालूम हो जाएगा, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थ्री मैंने बस सिर्फ फार्मूला लिख दिया, आप लोग जस्ट पुटिंग कर देंगे यूजिंग चल आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, अच्छा क्वेश्चन नंबर फोर थोड़ा सा लेंथी है, मुश्किल नहीं, मैं थोड़ा सा वीडियो देख कि नज़र साफ आ रहा है कि नहीं, मार्कर चेंज कर दूँ? नहीं, तकरीबन साफ नज़र आ रहा है। अच्छा क्वेश्चन नंबर फोर में कह रहे हैं कि 8 MeV। अच्छा याद रखें, यूनिट से आप लोगों ने पहचान नहीं की जाए गिवन, तो ये गिवन है 8 MeV, तो इसका मतलब ये एनर्जी गिवन है। कौन सी एनर्जी गिवन है? ये काइनेटिक एनर्जी गिवन है। अच्छा, तो इंटर परपेंडिकुलर, जब उसने परपेंडिकुलर का नाम लिया तो मुझे समझ आ गई कि सर्कुलर पाथ होगा, कि जब भी चार्ज पार्टिकल इंटर होता है परपेंडिकुलर तो वो हमेशा सर्कुलर पाथ होता है। मैग्नेटिक फील्ड ऑफ 2.5 टेस्ला, मैग्नेटिक फील्ड इज 2.5 टेस्ला, और ये प्रोटॉन है, चार प्रोटॉन है। फाइंड द फोर्स ऑन द इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन पर क्या मालूम करें? फोर्स मालूम करें। ये तो प्रोटॉन को होना चाहिए था, इलेक्ट्रॉन के क्यों ना मिले? फाइंड द फोर्स ऑन प्रोटॉन एंड व्हाट इज द रेडियस ऑफ द प्रोटॉन, रेडियस ऑफ द प्रोटॉन। अच्छा चलिए, इलेक्ट्रॉन को या प्रोटॉन को हमारे से क्या काम? अच्छा तो मैग्नेटिक फोर्स का पहले फार्मूला लिख लें कि मैग्नेटिक फोर्स का क्या फार्मूला है, qvb sin थीटा। अच्छा इसको इक्वेशन वन में क्यों, क्योंकि फोर्स है, यस। अच्छा फोर्स मालूम कर लें, फोर्स मालूम कर लें। अच्छा चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन है, यस। वेलोसिटी निश्चित, चार्ज ऑन प्रोटॉन है, यस। वेलोसिटी ऑफ प्रोटॉन नहीं है, मैग्नेटिक फील्ड भी है, मैग्नेटिक फील्ड भी है 2.5 टेस्ला, मैग्नेटिक फील्ड है 2.5 टेस्ला, थीटा भी है 90 डिग्री, लेकिन वेलोसिटी नहीं है। तो वेलोसिटी ऑफ काइनेटिक एनर्जी से मालूम करें, काइनेटिक एनर्जी क्या गिवन है? E = 8 MeV, 8 MeV, तो काइनेटिक एनर्जी = 8 MeV, तो मेगा की जगह 10^6 और इलेक्ट्रॉन वोल्ट की जगह, चलिए नेक्स्ट में लिख लेता हूँ, इलेक्ट्रॉन वोल्ट की जगह 1.6×10^-19 जाउल। तो मैंने इलेक्ट्रॉन वोल्ट हटाया और क्या लगाया? जाउल लगाया। आपको पता है कि 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट में 1.6×10^-19 जाउल होते हैं, ये चैप्टर 11 में हमने पढ़ा था। अच्छा, और काइनेटिक एनर्जी की इक्वेशन है ½mv². काइनेटिक एनर्जी का क्या इक्वेशन है? ½mv². अच्छा, तो ये 2 को इस तरफ शिफ्ट करें, मास को डिवाइड करें, 2 को मल्टीप्लाई करें और मास को डिवाइड करें, तो ये क्या देगा? देखिए सर, ये आ जाएगा v² = 2×8×10^6×1.6×10^-19 / m को मैंने डिवाइड किया, ओके, और 2 को मैंने मल्टीप्लाई किया। अच्छा, तो मास ऑफ प्रोटॉन तो हमें पता है 1.67×10^-27, ओके, तो इधर वैल्यू पुट करें शाबाश, और अंडर रूट लेता कि स्क्वायर खत्म हो जाए, स्क्वायर को ख़त्म करने के लिए क्या लें? अंडर रूट लें, किया जाएगा 2 8 16 2 8 16 इंटू
और 10 और माइनस 19 क्या हो जाएगा, माइनस 13, माइनस 13 इंटू 1.6, और ये मास ऑफ प्रोटॉन है 1.67 × 10⁻²⁷। तो ये पुटिंग कर दे तो ये क्या मालूम हो जाएगा, वेलोसिटी। वेलोसिटी मालूम हुआ, बिल्कुल वेलोसिटी मालूम हुआ। कितना कितनी आसान कैलकुलेशन, तो मैंने कैनेटिक एनर्जी से वेलोसिटी मालूम कर दिया यानी स्पीड मालूम किया। तो अब स्पीड इक्वेशन वन में पुटिंग कर, इक्वेशन वन में क्या क्या पुटिंग कर, तो इक्वेशन वन क्या है बताएं, एफ इज इक्वल टू क्यू वी वी साइन थीटा। ओके अब बताओ चार्जन प्रोटॉन है, यस। स्पीड ऑफ प्रोटॉन है, यस। मैग्नेटिक फील्ड है, यस। थीटा है, यस। तो सब सारी वैल्यूज इसमें पुटिंग कर दें, ये चला आ जाएगा मैग्नेटिक फोर्स। अच्छा अब वो क्या है कि रेडियस भी मालूम करें, क्या मालूम करें, रेडियस। अच्छा रेडियस कैसे मालूम करेंगे, बहुत आसान है। मैंने कहा ना कि जब भी आप सीखेंगे थीटा 90 डिग्री, इसका मतलब होगा सर्कुलर पाथ फॉलो करेगा। तो कौन इसको सर्कल में मजबूर करेगा, मैग्नेटिक फोर्स इसको मजबूर करेगा टू मूव इन अ सर्कल। सो इट मींस दैट मैग्नेटिक फोर्स प्रोवाइडेड द सेंट्रीपिटल फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स प्रोवाइडेड द सेंट्रीपिटल। तो मैग्नेटिक फोर्स बराबर हो जाएगा mv² / r। तो ये बताओ मैग्नेटिक फोर्स है, यस। अभी अभी मालूम किया, अभी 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 हमने मालूम किया मैग्नेटिक फोर्स। मैग्नेटिक फोर्स गिवन है, गिवन नहीं है, अभी अभी मालूम किया। मास ऑफ प्रोटॉन है, यस। स्पीड ऑफ प्रोटॉन है, यस। तो रेडियस मालूम हो जाएगा, आसान है। बस जस्ट पुटिंग कर दे, मैग्नेटिक फोर्स पुट कर दो, मास ऑफ प्रोटॉन पुट कर दो, वेलोसिटी ऑफ प्रोटॉन पुट कर दो, तो रेडियस आसानी से मालूम हो जाएगा। इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, सिर्फ थोड़ा सा लेंथी है बनिस्बत बाकी MCQs के। हाँ बिल्कुल क्लियर नज़र आ रहे हैं। अच्छा बस नंबर 4 हो गए, 6 न्यूमेरिकल बाकी। ये बाकी न्यूमेरिकल भी बहुत ज़्यादा वो इजी इजी है, टेंशन ना ले, बहुत ज़्यादा आसान आसान MCQs हैं, 2-3 स्टेप्स के MCQs हैं।
2 by m divided by qv. Do you know mass of electron? Yes, mass of electron. Magnetic field given? Yes. Charge on electron? Yes. So charge on electron we know. These are variations we know. When all the variations we know, just if we put it in, the time period will come 3.6 nanometer. Inshallah, answer will come. But all of you have just put in the values, inshallah, answer will come quickly. Question number 7. A 0.2 meter wire is bent into circle. Achha, circle mein bend kiya chha. In a uniform magnetic field of 2 Tesla, magnetic field given a 2 Tesla. If the current is 20 milliampere, current hai 20 milliampere. Okay. Then find the maximum torque. Find the maximum torque. Achha. So ye dekhi, question ko sunai. Question kya hai? कि हमारे पास ये एक वायर है, लेंथ गिवन ये एक वायर है। तो जब ये एक वायर है, तो ये कह रहे हैं हमने इस वायर को बेंड किया और बेंड करके हमने इसको सर्कल बनाया। हमने इसको क्या बनाया? सर्कल बनाया। अच्छा, तो जब सर्कल बनाया तो लिख सकते हो कि इसका अब डिस्टेंस होगा 2πr, सर्कमफेरेंस। इसका लेंथ अब बराबर होगा 2πr, यानी सर्कमफेरेंस। तो 2π को डिवाइड कर सकते क्या जगह l by 2π is equal to r. तो ये बताओ लेंथ कितना है? लेंथ है 0.2 meter. तो लेंथ की जगह पुट कर दो 0.2 meter is equal to radius. radius मालूम हुआ, यानी 0.2 को 2π पे डिवाइड करें तो ये मालूम हो जाएगा radius. radius मालूम हुआ? yes. इस लूप का radius मालूम हुआ. अब वो कह रहे maximum torque मालूम करो. तो maximum torque बराबर है नायाब वो कर्व स्पेस से निकलने के लिए, क्योंकि वो कह रहे हैं मैक्सिमम टार्क के लिए तो थीटा 0 होता है, तो कर्व 0 1 तो कर्व थीटा 1 हो गया, कर्व थीटा को गोली मारे तो नंबर ऑफ टर्म्स 1 है, क्योंकि 1 लूप है ना, 1 लूप है ना, तो नंबर ऑफ टर्म्स 1 है. अच्छा, नंबर ऑफ टर्म्स की जगह 1 और करंट एज इट इज और एरिया की जगह पाई आर स्क्वायर. तो ये बताओ करंट है? यस करंट है, बिल्कुल दलाली. ये बताओ रेडियस है? यस रेडियस है. मैग्नेटिक फील्ड है? यस गिवन है 2 टेस्ला. तो इसमें जस्ट पुटिंग कर देते इंशाल्लाह ये आ जाएगा मैक्सिमम टॉर्क. ये हुआ क्वेश्चन नंबर 7. अच्छा, अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 8. बस 3 न्यूमेरिकल है इंशाल्लाह 2-3 मिनट में हो जाएंगे. क्योंकि ये तीन न्यूमेरिकल जो है सिर्फ फार्मूला से है. इजी न्यूमेरिकल, इतनी मुश्किल नहीं. अच्छा, क्वेश्चन नंबर 8 को देखें. क्वेश्चन नंबर 8 ये मार्क कर दो कमी कर. अच्छा, क्वेश्चन नंबर 8 ये कह रहा है कि द फुल स्केल डिफ्लेक्शन फॉर अ किलोमीटर इज 10 मिलीमीटर. अच्छा, ये किलोमीटर का करंट है 10 मिलीमीटर. इसने कहा फुल स्केल डिफ्लेक्शन ऑफ किलोमीटर, इट्स रेजिस्टेंस इज 100 ओम. अच्छा, ये किलोमीटर का रेजिस्टेंस क्यों बनता है 100 ओम? क्योंकि उसने कहा इट्स रेजिस्टेंस मतलब किलोमीटर का रेजिस्टेंस. हाउ कैन इट बी कन्वर्टेड इनटू n मीटर ऑफ 100 एम्पीयर रेंज. अच्छा, मीटर बनाना है 100 एम्पीयर का, 100 एम्पीयर का मीटर बनाना है. तो वो किस तरह बनेगा? डिपेंड अपॉन शंट. तो इसका मतलब है कि हमने शंट रेजिस्टेंस मालूम करना है, क्योंकि रेंज ऑफ ए मीटर डिपेंड्स अपॉन द शंट रेजिस्टेंस. तो इसके लिए हमने पहले मालूम करना है शंट रेजिस्टेंस. तो शंट रेजिस्टेंस किसके बराबर है? वो बराबर है IgRg/I-Ig. तो इसमें Ig गिवन है, यस. Rg गिवन है, यस. टोटल करंट गिवन है, यस 100 एम्पीयर रेंज. और Ig गिवन है, यस. जस्ट पुटिंग करने वैल्यूज, इंशाल्लाह इससे आंसर आ जाएगा. बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है. क्वेश्चन नंबर 9, हाउ अ 5 मिली एम्पीयर एंड 100 ओम किलोमीटर. अच्छा, ये 5 मिली एम्पीयर किलोमीटर का करंट गिवन है, 5 मिली एम्पीयर, और 100 ओम जो है ये किलोमीटर का रेजिस्टर गिवन है, 100 ओम किलोमीटर का रेस गिवन है. इस कन्वर्टेड इनटू 20 वोल्ट्स वोल्टमीटर, और 20 वोल्ट्स
20 वोल्ट्स वोल्टमीटर बना है। तुम्हें तो पता है कि वोल्टमीटर का जो रेंज है, रेंज इट डिपेंड्स अपॉन द हायर रेजिस्टेंस, और हायर रेजिस्टेंस का मतलब ये मालूम करना है। तो हायर रेजिस्टेंस का क्या फार्मूला है याद करें, हायर रेजिस्टेंस का फार्मूला है वी बाई आई माइनस आर जी। ये बताएं टोटल वोल्टेज गिवन है रेंज, यस 20 वोल्ट्स। करंट गिवन है, यस 5 मिली एम्पीयर। रेंज गिलोमीटर का रेजिस्टेंस गिवन है, यस गिवन है। तो इसमें जस्ट पुटिंग कर दें तो इससे मालूम हो जाएगा हायर रेजिस्टेंस, और जो हायर रेजिस्टेंस मालूम हो जाए तो इसके साथ आप एक छोटा सा नोट लिखें कि अगर हम ये वाला हायर रेजिस्टेंस इन सीरीज लगाएंगे विद द किलोमीटर तो जो डिवाइस बनेगा वो होगा 20 वोल्ट्स वोल्टमीटर। अच्छा, और ना लिखना चाहें तो ना लिखें, एग्जाम में तो समझ आ गई। क्वेश्चन नंबर 10। अच्छा, टू पैरेलल वायर्स 10 सेंटीमीटर अपार्ट। अच्छा, टू पैरेलल वायर्स है और दोनों के दरमियान जो डिस्टेंस है वो है 10 सेंटीमीटर अपार्ट। ओके, इन अपोजिट डायरेक्शन करंट ऑफ 8 एम्पीयर। अच्छा, इसमें करंट जा रहा है ऊपर और इसमें करंट जा रहा है नीचे, दोनों में करंट अपोजिट है। व्हाट इज द मैग्नेटिक फील्ड इन द हाफ वे? तो मिडिल में हमने मालूम करना है मैग्नेटिक फील्ड, मिडिल में मालूम करना है मैग्नेटिक फील्ड। और हमें तो पता है कि मैग्नेटिक फील्ड इज अ वेक्टर, अगर सेम इन डायरेक्शन होगा तो सब्ट्रैक्ट होगा, अपोजिट डायरेक्शन होगा तो असर प्लस, सेम इन डायरेक्शन होगा तो ऐड होगा, अपोजिट डायरेक्शन होगा तो सब्ट्रैक्ट होगा, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड इज अ वेक्टर और वेक्टर जो है उसको डायरेक्शन को हमने देखना होगा। तो अगर अगर 8 एम्पीयर अपवर्ड है तो ये करंट मैग्नेटिक फील्ड होगा एंटी क्लॉकवाइज। ये थंब शोज करंट एंड दिस फिंगर शोज डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। तो ये बताओ मैग्नेटिक फील्ड क्या है? एंटी क्लॉकवाइज, यस द मैग्नेटिक फील्ड इज एंटी क्लॉकवाइज। ओके, और इधर देखिए, इधर इधर करंट डाउनवर्ड है, जब करंट डाउनवर्ड है तो मैग्नेटिक फील्ड क्या है? मैग्नेटिक फील्ड इज क्लॉकवाइज, तो इधर मैग्नेटिक फील्ड है क्लॉकवाइज। तो ये बताओ, ये तो दोनों का डायरेक्शन सेम हुआ, मिडिल में दोनों का डायरेक्शन सेम, अगर मिडिल में दोनों का डायरेक्शन सेम तो दोनों मैग्नेटिक फील्ड ऐड होगा, तो बी वन प्लस बी टू। दोनों को क्यों ऐड किया? क्योंकि दोनों का डायरेक्शन सेम, जब दोनों का डायरेक्शन सेम तो दोनों को आपस में ऐड करूंगा, तो बी वन प्लस बी टू। ओके, बी वन की क्या वैल्यू है? बी वन की वैल्यू है बी यू नॉट आई डिवाइड बाई टू पाई आर, और इसकी यू नॉट आई डिवाइड बाई टू पाई आर। ओके, दोनों को ऐड करो तो क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा टू म्यू नॉट आई डिवाइड बाई 2 पाई आर। ओके, तो 2 2 कैंसिल हो जाएगा। अच्छा, तो ये बताएं म्यू नॉट की वैल्यू पता है? यस, 4 पाई इनटू 10 पावर माइनस 7। करंट की वैल्यू गिवन है 8 एम्पीयर, यस। और रेडियस की वैल्यू ये तो हमें पता है 5 सेंटीमीटर होगा ना, मिडिल में क्या होगा? 5 सेंटीमीटर, क्योंकि टोटल तो 10 सेंटीमीटर है ना, तो मिडिल में कितना होगा? 5 सेंटीमीटर। तो आप ये पुट करेंगे 5 सेंटीमीटर, लेकिन सेंटीमीटर को मीटर में करें तो आ जाएगा 5 इनटू 10 पावर माइनस 2 मीटर। तो ये आप रेडियस पुट करें, यूनिट पुट करें, आई पुट करें, रेडियस पुट करें, तो मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगा टोटल ऑफ द टू वायर्स। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, इसमें इंशाल्लाह कोई मुश्किल बात नहीं होगी, इंशाल्लाह कोई मसला नहीं होगा। फिर भी कोई मसला हुआ तो फिर फिजिकल क्लास में आएंगे तो इंशाल्लाह उसमें पूछ लें। बाकी इंशाल्लाह पढ़ते रहें, मेहनत करते रहें और क्वेश्चंस करते रहें। ओके, अल्लाह हाफिज़।